गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल जिया क्रिएशंस। और आज जो मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आई हूँ वो रिव्यू होने वाला है एक बॉडी लोशन का। जो कि मेरा बहुत ज़्यादा होली ग्रेल जो मेरा फेवरेट मॉइस्चराइज़र है बॉडी का, वो उसका मैं जो है वो आपके साथ एक रिव्यू लेकर आई हूँ। अगर बात की जाए मॉइस्चराइज़ेशन की, तो मेरा जो फेवरेट मॉइस्चराइज़र है बॉडी के लिए वो है ये वैसलीन का मॉइस्चराइज़र। आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको जो है वो इसकी पैकेजिंग दिखा दूँ। सबसे पहले अगर बात की जाए इसकी पैकेजिंग की, तो आप इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं। ये जो है वो प्लास्टिक की बोतल में अवेलेबल है। फ्लिपटॉप की पैकेजिंग के साथ ये आता है और 100 ml जो है वो आपको जो है वो इसकी क्वांटिटी मिल जाएगी। और बात की जाए अगर इसकी MRP की, तो ये अराउंड जो है वो आपको 200 तक का जो है वो किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से मिल जाएगा। बात की जाए इसके वेरिएंट की, तो इसमें आपको काफ़ी सारे वेरिएंट जो है वो अवेलेबल है इसके कॉस्मेटिक शॉप में। आपको ये किसी भी अच्छे मार्स या किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से आपको इसके सारे वेरिएंट जो है वो आसानी से मिल जाएंगे। थोड़ी सी बात कर लेते हैं मॉइस्चराइजेशन की। तो बॉडी का मॉइस्चराइजेशन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आप अपने फेस की इतनी केयर करते हैं तो आपको जो है वो अपनी बॉडी की भी इक्वली जो है वो केयर करनी चाहिए। उसके लिए जो है ड्राई स्किन वालों के लिए इनसेंसिटिव केयर है, और उसमें बहुत सारे ऐसे वेरिएंट्स हैं जिसमें आपको मेंशन किया हुआ होगा कि कौन सी स्किन टाइप के लिए, तो आप उसके अकॉर्डिंगली उसको चूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने जो है वो अपने लिए इनसेंसिटिव केयर जो है वो चूज़ किया हुआ है, क्योंकि मेरी नॉर्मल टू ड्राई स्किन में जो है वो मेरी स्किन आ जाती है। तो मैंने इसमें ड्राई स्किन के लिए जो है वो इनसेंसिटिव केयर डीप रिस्टोर जो है वो वैसलीन का लोशन लिया हुआ है। आप देख सकते हैं इसकी पैकेजिंग मैंने आपको पहले भी दिखा दी है। इसका मिनी वर्जन है, इसमें एक जो है वो मीडियम साइज़ भी आता है और इसमें बिग साइज़ भी आता है। तो आपको तीनों जो है वो इसमें साइज़ेस अवेलेबल है। ये जो मैंने लिया हुआ है इसका मिनी वर्जन है, क्योंकि मुझे अपने हैंड बैग में कैरी करना होता है। यूनिवर्सिटी गोइंग गर्ल्स के लिए जो है वो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। ये अपने हैंड बैग में आराम से कैरी कर सकती है। ट्रैवल साइज़ जो है वो इसकी पैकेजिंग दी हुई है। आप अपने बैग में इसको कहीं भी कैरी करके लेके जा सकते हैं, क्योंकि मॉइस्चराइजेशन इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट। यहाँ मैं आपको इसका थोड़ा सा फार्मूला चेक करवा देती हूँ कि इसका फार्मूला कैसा है। प्लीज़ इस पर मत जाइएगा कि ये कोई जो है वो स्पॉन्सर वीडियो है। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। मैं आपको जस्ट जो है वो अपना फेवरेट बॉडी लोशन जो है वो चेक करवा रही हूँ कि ये किस तरीके का है, ताकि और लोग जो भी है वो इसका फ़ायदा उठा सके। आप देख सकते हैं काफ़ी जो है ये मॉइस्चराइजिंग किस्म का इसका जो है ये फार्मूला है। आप देख सकते हैं इसको। ये थोड़ा सा स्टिकी होगा आपकी बॉडी पे, थोड़ा सा ये जो स्टिकी है। ड्राई स्किन वालों के लिए बेसिकली तो उनको इतनी स्टिकीनेस जो है वो फील नहीं होती है, क्योंकि इनकी बॉडी में जो है वो काफ़ी हाइड्रेशन की कमी होती है। तो ये फ़ौरन जो है उनकी बॉडी में अब्जॉर्ब हो जाता है। ठीक है, आप देख सकते हैं इसको काफ़ी मसाज करने पर ही आपकी बॉडी में अब्जॉर्ब होता है। इसको ये टाइम लेता है अब्जॉर्ब करने के लिए। फ़ौरन अब्जॉर्ब होने वाला लोशन नहीं है। मैं आपको यहाँ पर ये एक बात बता दूँ कि फ़ौरन अपनी बॉडी में अब्जॉर्ब नहीं होता, इसको टाइम लगता है अब्जॉर्ब होने के लिए। लेकिन जब ये अब्जॉर्ब हो जाता है आपकी बॉडी में, तो ये जो है वो 24 आवर्स तक जो है आपको काफ़ी अच्छी जो है मॉइस्चराइजिंग प्रोवाइड करता है, और ये आपको वाइटनिंग कास्ट देता है अपनी बॉडी पे। आप देख सकते हैं कि जो है इसने मुझे वाइटिंग कास्ट जो है वो दी हुई है। मैं इसको सालों से यूज़ करती भी आ रही हूँ, और मुझे लगता है कि मेरा कलर जो है वो इससे ज़्यादा वाइटिश कास्ट पे जो है वो आ चुका है। तो आपने देख लिया इसका रिव्यू वैसलीन का। अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उसका आंसर आपको उसी वक्त मिल जाएगा। आप जो है मुझे मेरे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, और इसका भी जो है वो लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मैं देख लिया इसका रिव्यू। आप प्लीज़ मुझे जो है वो मेरे सोशल मीडिया पे फॉलो कीजिएगा। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। प्लस जो है वो आपको इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, ताकि अगर आपको परचेज़ करना हो तो आप डायरेक्ट जो है उस लिंक से इसको परचेज़ कर पाएँ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।